वालेकुम, आप देख रहे हैं पाक 99 न्यूज़ एचडी और मैं हूं सुबल ज़ाहिर। हम खबरों से आपको आगाह करते हैं और आपको बताते हैं। डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर जिब्रान साबिर की रिपोर्ट के मुताबिक पसनी के मुंतखब काउंसलर अजीज़ इस्माइल ने रेत मुतासरीन का दौरा किया। उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा है कि दिल खून के आंसू रोता है, इन गरीब रेत मुतासरीन की आवाज़ कौन सुनेगा। पिछले कई सालों से ये मुतासरा ख़ानदान अपनी आवाज़ कभी असिस्टेंट कमिश्नर पसनी तो कभी तहसीलदार पसनी को सुनाते रहे हैं, अतः कि इनकी आवाज़ DC गवादर को भी सुनाई गई, लेकिन ताहाल जिला इंतजामिया की जानिब से कोई पेशरफ्त नहीं हुई, जबकि सैकड़ों की तादाद में मकानात रेत तले दब चुके हैं, लेकिन हुकूमत के कानों तक जो तक नहीं रेंगते। दूसरी जानिब हमारे सियासी पार्टियों के पास सैकड़ों एकड़ ज़मीन अपने नाम किए हुए हैं। अंधी नगरी चौपटराज मुतासरा ख़ानदान किस तरह ज़िंदगी गुजारते हैं, उन्होंने मज़ीद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा, आइए देखते हैं। चंद्रोज सारी सेटलमेंट तहसीलदार हतका आया 7 एकड़ सदा बोर्ड एकड़ और ई सैड 90 एकड़ 90 चीज़ एकड़ हर एक सियासी पर्दे नामा आया पैमाश को तक दातक पर्चा कोजा बुनियाद देख बुते कोजा कानून तेता देख बुते कानून एक शेरी यारा सद पोट्टा गेस्टर पैमाश करने के देगे इजाज़त न दा रेश वास्ता और एक सेक्रेटरी मुतालबा का नाम अकुरान कमिश्नर आचे के ही ज़मीनानी पैमाश पूरी तौर पर दारक बेबा ठीक है। ये ज़मीनाना अमा मुतासरीन अमा गरीबाना दयाग भी अगर सरकारी ज़मीना और ऐसे सारी मुतासरीना दयाग बेबा